गाइस यहाँ पे हम आ चुके हैं। ये एक हॉन्टेड प्लेस मानते हैं और ये दोनों बच्चे हमको बोल रहे हैं यहाँ पे होता है ऐसा। फिर हमने मजाक कर रहे, फिल्म आ चुके मैं और जैम आ चुके और ये है हॉन्टेड रूम ये सारे। और लास्ट में वो वाला हॉन्टेड ये सिर्फ है, ये सब सारे ऐसे वैसे कैमरा में कुछ दिख नहीं रहा सही वो देखो ये देखो ये पूरे से रूम से कुछ आवाज आई। नहीं रुको नहीं ओए खींच मत, देखो कुछ आ रहा है आवाज गाइस। भाई वहाँ पे कुछ था, मैं कट किया वीडियो पूरा। तो भाई